सूरजपुर में जहां एक और मानसून के साथ बारिश की बूंदों ने लोगों को गर्मी की तपिश से राहत दी है, वहीं मौसम के इस मिजाज से अस्पतालों में मरीजों की संख्या में बढ़ोतरी देखने को मिली। बड़ी संख्या में लोग इन दिनों मौसमी बीमारी से ग्रसित होकर अस्पताल पहुंच रहे हैं, जिसका अंदाजा अस्पताल के पर्ची काउंटर की भीड़ को देखकर लगाया जा सकता है। सीएमएचओ डॉक्टर आरएस सिंह ने जानकारी देते हुए बताया कि बारिश की शुरुआत के साथ ही उल्टी दस्त, सर्दी, खांसी के मरीजों में बढ़ोतरी हो जाती है। ऐसे में जरूरी है कि पीने के पानी को उबाल कर ही उपयोग लाएं, बारिश में भीगने से बचे, साथ ही नियमित आहार में ताजा भोजन लें। ऐसी कई सावधानियों आपको मौसमी बीमारी के खतरे से बचा सकती हैं। मौसमी बीमारी में अभी जैसे बरसात चालू होता है तो खास करके उल्टी दस्त, बुखार, सर्दी खांसी के मरीज आते हैं। इसमें ये लोगों को बताया जा रहा है कि जब भी आप खेतों में काम करने जाते हैं तो वहाँ का जो इकट्ठा हुआ पानी रहता है उसको न पिएं। साथ में जो बारिश का मौसम है तो बारिश से न भीगें और ताज़ा भोजन करके आपको काम पे जाना है। साथ में पानी का पीने पीने के पानी के लिए घर से ले जाके के शुद्ध पानी